स्टॉप करना ना। हेलो फ्रेंड्स, आज अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं MI A2 का। और ये रहा बॉक्स है ब्रांड न्यू। एक्चुअली ये मेरा दोस्तों ने लाया, तो भैया का फर्स्ट अनबॉक्सिंग वीडियो है। हाँ चलो देखते हैं इसमें क्या क्या है। 20 मेगापिक्सल फ्रंट कैमरा विथ डुअल कैमरा, डुअल रियर कैमरा 12 मेगापिक्सल पर 20 मेगापिक्सल, क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 660 प्रोसेसर विथ एंड्रॉइड 1, मेड इन इंडिया। चलो अनबॉक्सिंग किया जाए। चलो ये रहा। और दोस्तों, मेरे दोस्त लोगों ने मेरे साथ काफ़ी फोन दिखाओ अच्छा प्रैंक कर चुके हैं। MI A2। इस फोन के बारे में बता दीजिए अरे व्यूअर्स को। ये लो फोन MI A2। अरे दोस्तों, शिट। कोई नहीं दोस्तों, चलो ये रहा। मेरे दोस्तों ने एक्चुअली प्रैंक कर दिया था मेरे साथ, छुपा दिया था। एक्चुअली ये मेरा दूसरा फ़ोन है, Lenovo A1000, कोई काम का नहीं है। हाँ, तो ये रहा MI A2। तो एक्चुअली इसकी बूटिंग हो चुकी है पहले ही, तो आपको ऐसे ही इधर से ओवरव्यू दिखा देता हूँ। ये रहा, ये गोल्डन कलर में है विथ दिस वन सिलिकॉन दिस कवर, नाइस प्रीमियम लुक। ओके, एक्चुअली मेरे दोस्त का है तो उसको बोलता हूँ खोलने के लिए। फिंगरप्रिंट्स ओके, तो चलिए, काफ़ी अच्छा UI है। चलिए जाते हैं सेटिंग्स पे, देखते हैं अबाउट सिस्टम, अबाउट फ़ोन। तो आप देख सकते हैं इधर एंड्रॉयड 8.1.0 आता है विथ 5 जून का। एंड्रॉयड सिक्योरिटी पे 5 जून का है, तो काफ़ी सही है। तो ये काफ़ी सही है। देखते हैं नोटिफिकेशन, और यहाँ में आपका वॉल्यूम अप डाउन, दिस पावर बटन एंड दिस सिम ट्रे। एक्चुअली इस फ़ोन में बस एक कमी मेरे को लगी कि जैसे हेडफोन जैक नहीं है, इसके लिए आपको दिया गया है शायद से, कहाँ पे, एक सेकेंड, ये रहा आपको हेडफोन जैक कन्वर्टर एंड दिस इज़ पिन इजेक्टर। तो यही था दोस्तों अनबॉक्सिंग। होप कि आपको अच्छा लगा होगा एंड ओके, तो यही था दोस्तों। एक्चुअली मेरा पहला यूट्यूब वीडियो था, और पहला यूट्यूब वीडियो में मेरे को मेरे दोस्तों ने प्रैंक कर चुका है। तो प्लीज़ अच्छा लगा होगा तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ओके, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।